महाराणा प्रताप की पुण्यतिथि के मौके पर आगामी 20 जनवरी को पटना में होने वाले भव्य आयोजन की समीक्षा करने जदयू के बिहार प्रदेश प्रवक्ता सह पूर्व विधान पार्षद संजय सिंह आज पूर्णिया पहुंचे। शहर के गिरजा चौक के समीप स्थित टाउन हॉल में आयोजित जिला स्तरीय बैठक में उन्होंने हिस्सा लिया और महाराणा प्रताप के पुण्यतिथि समारोह को सफल बनाने के लिए आगंतुक सभी लोगों के बीच विचार विमर्श किया। धमदाहा विधायक लेसी सिंह की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में विभिन्न पार्टी के साथ साथ जिले के विभिन्न इलाकों के क्षत्रिय समाज के सैकड़ों लोग शामिल हुए। मौके पर संजय सिंह ने कहा कि महाराणा प्रताप बड़े वीर योद्धा थे। उनको सिर्फ क्षत्रिय समाज ही नहीं बल्कि विभिन्न समुदाय के लोग अपना आदर्श मानते हैं। आज जरूरत है हर किसी को महाराणा प्रताप के शौर्य और वीर गाथाओं को याद करते हुए उनके पदचिन्ह पर चलने की। इस मौके पर नगर निगम की महापौर सविता सिंह, लोजपा के जिलाध्यक्ष माधव सिंह, बिहार विकास मोर्चा के प्रमुख राकेश सिंह, जदयू नेता बब्बू झा, पप्पू गिरी, अविनाश सिंह और शहर के कई जाने माने चेहरे मौजूद रहे। देखिए, आज हम लोग पूर्णिया में एक साथ जुटे हैं। महाराणा प्रताप का जो पुण्यतिथि पटना के मिडिल स्कूल में 20 जनवरी 2020 को मनाया जा रहा है, उसी का समीक्षा बैठक पूर्व मंत्री माननीय विधायिका लेसी सिंह के नेतृत्व में यहाँ बैठक किया गया। उसी के समीक्षा बैठक में आए पूर्णिया की धरती से इतना लोग जाए कि सबसे पहले आवाज उठे उस मिडिल स्कूल में, पूर्णिया से सबसे ज्यादा लोग आए। उसी समीक्षा बैठक में आए और उसके लिए हम आह्वान करने आए पटना के मिडिल स्कूल में आप आई। आज मुख्य रूप से 20 जनवरी को पटना के मिडिल स्कूल के मैदान में महारैली का आयोजन होगा और उस आयोजन समिति के अध्यक्ष मुख्य प्रवक्ता जदयू पूर्व विधान पार्षद भाई संजय जी हैं। आज यहाँ पर तैयारी के लिए, उसी तैयारी के सिलसिले में आज यहाँ पर कार्यक्रम हुआ। सभी लोगों को आमंत्रण देने के लिए आए हुए हैं कि यहाँ से पूर्णिया से अधिक संख्या में पटना के जो कार्यक्रम है उसमें लोग भागीदारी निभाएं और मुझे विश्वास है कि पूर्णिया से अधिक संख्या में लोग जाएंगे।